العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يقال إنه يبقى احتمال كونهم متحلقين أو متصففين لأنه لا يضر في بيان التعظيم على أنا لا ندعي أنه مفسر من جميع الوجوه بل من بعضها. وكذا لا يقال إنه استثني فيه فكيف يصير مفسرا لأن الاستثناء ليس من قبيل التخصيص ولا مضرا ليكون لكون الكلام مفسرا على أنه استثناء منقطع أو مبني على التغليب. وكذا لا يقال إنه خبر لا يحتمل النسخ فينبغي أن يكون مثالا للمحكم لأن أصل هذا الكلام كان محتملا للنسخ فإنما ارتفع هذا الاحتمال بعارض كونه خبرا فلا ضير فيه. ولهذا قال في التوضيح إن الأولى في مثال المفسر هو قوله تعالى وقاتلوا المشركين كافة لأنه من أحكام الشرع بخلاف قوله تعالى فسجد الملائكة فإنه من الأخبار والقصص. اور یہ اعتراض نہ کیا جائے کہ یہ احتمال تو باقی ہے کہ فرشتے حلقہ بندی کی صورت میں تھے یا صف بندی کی صورت میں، کیونکہ یہ احتمال تعظیم کے بیان میں مضر نہیں ہے. علاوہ ازیں ہم اس بات کا دعویٰ نہیں کرتے کہ یہ کلام تمام وجوہ سے مفسر ہے، بلکہ بعض وجوہ سے مفسر ہے. اور اسی طرح یہ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے کہ اس کلام میں استثناء کیا گیا ہے، لہذا یہ کس طرح مفسر ہوگا. اس لیے کہ استثناء تخصیص کے قبیل سے نہیں ہے اور نہ کلام کے مفسر ہونے کے لیے مضر ہے. علاوہ ازیں یہ استثناء منقطع ہے یا تغلیب پر مبنی ہے. اسی طرح یہ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے کہ یہ کلام خبر ہے، نسخ کا احتمال نہیں رکھتا ہے. بس مناسب یہ ہے کہ یہ کلام محکم کی مثال ہو، اس لیے کہ اس کلام کی اصل نسخ کی محتمل ہے، محتمل تھی، اور یہ احتمال اس کے خبر ہونے کے عارض کی وجہ سے مرتفع ہوا ہے. لہذا اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اسی وجہ سے توضیع میں کہا ہے کہ مفسر کی مثال میں سب سے زیادہ بہتر باری تعالیٰ کا قول قاتل المشرکین کافہ ہے، کیونکہ یہ کلام احکام شرع کے قبیل سے ہے، برخلاف باری تعالیٰ کے قول فسجد الملائکۃ کے، کیونکہ یہ قول اخبار اور قصص کے قبیل سے ہے. عزیز طلب کرام، اس عبارت میں شارع علیہ الرحمہ کی مثال مذکور پر چند اعتراضات اور ان کے جوابات نقل فرما رہے ہیں. پہلا اعتراض یہ ہے کہ مثال مذکور کے بارے میں یہ کہنا کہ لفظ اجمعون سے تاویل کا احتمال منقطع ہو گیا اور یہ کلام مفسر ہو گیا غلط ہے، کیونکہ لفظ اجمعون زیادہ کرنے کے باوجود یہ احتمال تا ہنوز باقی ہے کہ ملائکہ علیہم السلام نے حلقہ بنا کر سجدہ کیا تھا یا صف بنا کر سجدہ کیا تھا. یہ احتمال نہ لفظ الاجمعون سے مرتفع ہوا اور نہ لفظ کلہم سے، اور جب یہ احتمال باقی ہے تو مذکورہ کلام مفسر کی مثال کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ معترض نے اپنے اعتراض میں جس احتمال کا ذکر کیا ہے وہ احتمال اس کلام کے مفسر ہونے کے منافی نہیں ہے، اس لیے کہ مفسر ہونے کے منافی وہ احتمال ہوتا ہے جو احتمال اس مقصد کے منافی ہو جس مقصد کے لیے وہ کلام لایا گیا ہے. حالانکہ یہاں اس کلام کا مقصد آدم علیہ السلام کی تعظیم کو بیان کرنا ہے، اور آدم علیہ السلام کی تعظیم بہر صورت موجود ہے، خواہ ملائکہ نے حلقہ بنا کر سجدہ کیا ہو، خواہ صف بنا کر سجدہ کیا ہو. پس جب دونوں صورتوں میں تعظیم آدم موجود ہے تو یہ احتمال تعظیم آدم کے بیان میں مضر نہ ہوگا، اور جب یہ احتمال تعظیم آدم کے بیان کے لیے مضر نہیں ہے تو یہ احتمال اس مقصد اور غرض کے منافی بھی نہیں ہوگا جس مقصد کے لیے یہ کلام لایا گیا ہے، یعنی تعظیم آدم.
और जब यह एहतमाल इस मकसद के मुनाफी नहीं है जिस मकसद के लिए कलाम लाया गया है तो यह एहतमाल मज़कूरा कलाम के मुफस्सर होने के मुनाफी भी नहीं होगा। और जब यह एहतमाल मज़कूरा कलाम के मुफस्सर होने के मुनाफी नहीं है तो इस एहतमाल के बावजूद मज़कूरा कलाम मुफस्सर होगा और उस और इस कलाम को मुफस्सर की मिसाल में ज़िक्र करना दुरुस्त होगा। दूसरा जवाब यह है कि हम इस बात के मुद्दई हरगिज़ नहीं हैं कि मज़कूरा कलाम यानी फसजद अल मलाइकतु तमाम एतबारात से मुफस्सर है, बल्कि बाज़ एतबारात से मुफस्सर है, यानी इस एतबार से मुफस्सर है कि तमाम फ़रिश्तों ने इज्तिमाई तौर पर सजदा किया है। बहरहाल जब हम तमाम एतबारात से मुफस्सर होने की मुद्दई नहीं हैं बल्कि बाज़ एतबारात से मुफस्सर होने की मुद्दई है तो अब बाज़ एहतमालात का बाकी रहना, इस एहतमाल का बाकी रहना यानी इस एहतमाल का बाकी रहना कि फ़रिश्तों ने हल्का बनाकर सजदा किया था या सफ़ बनाकर सजदा किया था, इस कलाम के बाज़ एतबारात से मुफस्सर होने में मुज़िर नहीं होगा, यानी इस एहतमाल के बावजूद भी ये कलाम बाज़ एतबारात से मुफस्सर है। दूसरा एतराज़ ये है कि मज़कूरा कलाम फ़सजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमाउन इल्ला इब्लीस में मलाइका से इब्लीस का इस्तिस्ना किया गया है और इस्तिस्ना में एक गुना तख़सीस होती है, इस तौर पर कि मुस्तस्ना को मुस्तस्ना मिन्हु के अफराज से निकाल कर मुस्तस्ना को ख़ास कर लिया जाता है। बस इब्लीस का मलाइका से इस्तिस्ना इस बात की अलामत है कि यह कलाम तख़सीस का एहतमाल रखता है और जिस कलाम में तख़सीस का एहतमाल मौजूद हो वह कलाम मुफस्सर नहीं होता, जैसा कि मुफस्सर की तारीफ से वाज़ह है। लिहाजा कलाम मज़कूर फ़सजद अल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमाउन इल्ला इब्लीस इस्तिस्ना की वजह से मुफस्सर नहीं होगा और इस कलाम को मुफस्सर की मिसाल में पेश करना दुरुस्त ना होगा। इसका एक जवाब तो यह है कि इस्तिस्ना तख़सीस के कबील से नहीं है, क्योंकि तख़सीस वो कहलाती है जो कलाम मुस्तकिल मौसूल के ज़रिए हो और इस्तिस्ना कलाम मुस्तकिल नहीं होता, लिहाजा इस्तिस्ना तख़सीस भी ना होगा। और जब इस्तिस्ना तख़सीस नहीं है तो इस कलाम में तख़सीस का एहतमाल भी ना होगा, और जब इस कलाम में तख़सीस का एहतमाल नहीं है तो यह कलाम बिलाशुबा मुफस्सर होगा और इस्तिस्ना उसके मुफस्सर होने के लिए मुज़िर और नुकसान देना होगा। अला अन्नहु से दूसरा जवाब है और इस जवाब का हासिल यह है कि इल्ला इब्लीस इस्तिस्नाए मुनक़ते है, और इस्तिस्नाए मुनक़ते उसको कहते हैं जिसमें मुस्तस्ना मिन्हु के अफराद में दाखिल ना हो, और इब्लीस चूँकि मलाइका के अफराद में से नहीं है बल्कि जिन्नात के अफराद में से है, इसलिए इब्लीस मलाइका के ज़ुमरे में दाखिल ना होगा और इब्लीस का इस्तिस्नाए मुनक़ते होगा। और जब इब्लीस मलाइका के ज़ुमरे में दाखिल नहीं है तो मलाइका से इब्लीस का इस्तिस्ना तख़सीस न होगा, क्योंकि तख़सीस के लिए ज़रूरी है कि मुस्तस्ना मिन्हु में दाखिल हो। बहरहाल साबित हो गया कि इब्लीस का इस्तिस्ना तख़सीस नहीं है, और जब इब्लीस का इस्तिस्ना तख़सीस नहीं है तो मज़कूरा कलाम तख़सीस का मुहतमल भी न होगा, और जब इस कलाम में तख़सीस का एहतमाल नहीं है तो ये कलाम बिलाशुबा मुफस्सर होगा। साहिब नूरुल अनवार आला सबीली तरदीद साहिब नूरुल अनवार ने आला सबीली तरदीद फरमाया कि इल्ला इब्लीस को या तो इस्तिस्नाए मुनक़ते माना जाए और जवाब की तकरीर वो की जाए जो ऊपर की सतरों में मज़कूर है, और या ये कहा जाए कि इब्लीस को मलाइका में शुमार करना तगलीब पर मबनी है, यानी इब्लीस असलन और नस्लन तो जिन था मगर चूँकि उसका नशो नुमा और रहन सहन लाखों फरिश्तों के दरमियान हुआ है इसलिए मलाइका को इब्लीस पर गलबा दिया गया और तकरीबन इब्लीस को भी अफराद मलाइका में शुमार किया जाने लगा। जैसे अबवैन में बाप को माँ पर गलबा देने की वजह से माँ पर भी अब का इतलाक़ होने लगा और दोनों के लिए अबवैन कहा जाने लगा, इसी तरह कमरैन शमसैन उमरैन है। बहरहाल इब्लीस हकीकतन अफराद मलाइका में से नहीं है बल्कि तकरीबन इब्लीस को अफराद मलाइका में से शुमार किया जाने लगा, और जब इब्लीस हकीकतन अफराद मलाइका में से नहीं है तो इब्लीस यानी मुस्तस्ना मिन्हु यानी मलाइका में हकीकतन दाखिल ना होगा, और जब यहाँ मुस्तस्ना मिन्हु में हकीकतन दाखिल नहीं है तो ये इस्तिस्ना तख़सीस भी ना होगा, क्योंकि तख़सीस के लिए ज़रूरी है कि मखसूस मिन्हु मुस्तस्ना मिन्हु में दाखिल हकीकतन दाखिल हो। बहरहाल जब इल्ला इब्लीस इस्तिस्ना तख़सीस नहीं है तो इस कलाम के तख़सीस का एहतमाल न रखने की वजह से यह कलाम मुफस्सर होगा और इसके मुफस्सर होने पर कोई एतराज़ वाक़ ना होगा।
तीसरा एतराज़ यह है कि बारी ताला का कौल फसजद अलमलाइकतुकुल्लुहुम अजमाउन इल्ला इब्लीस मुहकम की मिसाल है, हालांकि आपने इसको मुफस्सर की मिसाल में ज़िक्र किया है। और मुहकम की मिसाल इसलिए है कि यह कलाम ख़बर है, अल्लाह ताला ने इस कलाम के ज़रिए आदम अलैहिस्सलाम के मस्जूद मलाइका और गैर मस्जूद इब्लीस होने की खबर दी है। और ख़बर नस्ख का एहतमाल नहीं रखती, और जो कलाम नस्ख का एहतमाल न रखता हो वह मुहकम होता है, लिहाजा ये कलाम भी मुहकम होगा। और जब यह कलाम मुहकम है तो इसको मुहकम की मिसाल में पेश करना चाहिए था, ना कि मुफस्सर की मिसाल में। इसका जवाब यह है कि यह कलाम अपनी असल के एतबार से नस्ख का एहतमाल रखता था, मगर खबरियत के आरिज़ होने की वजह से यह एहतमाल ख़त्म हो गया, मुर्तफ़े हो गया। यानी असलन इस कलाम के ज़रिए मलाइका को यह हुक्म दिया गया था कि वह आदम को सजदा करे, और यह हुक्म नस्ख का एहतमाल रखता था। यानी हुक्म देने के बाद यह एहतमाल मौजूद था कि अल्लाह ताला इस हुक्म को मनसूख कर दे और मलाइका को सजदा करने से रोक दे। लेकिन जब मलाइका ने आदम को सजदा कर लिया तो अब यह कलाम ख़बर हो गया, और आरिज़े खबरियत की वजह से मनसूख होने का एहतमाल ख़त्म हो गया, क्योंकि नस्ख ऐसे कलाम में होता है जो कलाम किसी हुक्म शरई पर दलालत करता हो, और ऐसे कलाम में नस्ख नहीं होता जिसमें किसी वाक़े की खबर दी गई हो। बहरहाल जब यह कलाम अपनी असल के एतबार से नस्ख का एहतमाल रखता था तो इस कलाम को मुहकम की मिसाल में पेश करना दुरुस्त नहीं है, बल्कि यह कलाम मुफस्सर की मिसाल वाक़ होगा। शारह नूरुल अनवार मुल्ला जीवन रहिमहुल्लाह ताला ने फरमाया कि मलाइका के सजदा करने के बाद यह कलाम चूँकि ख़बर हो गया और ख़बर नस्ख का एहतमाल नहीं रखती है, इसलिए साहिब तौज़ी ने कहा कि मुफस्सर की मिसाल में सबसे बेहतर बारी ताला का कौल क़ातिलुल मुशरिकीन काफ़ा है, क्योंकि यह कौल अहकाम शरा के कबील से है। इसके बरखिलाफ़ फसजद अलमलाइका के ये कौल अखबार व क़िसस के कबील से है, और क़ातिलुल मुशरिकीन काफ़ा मुफस्सर इस तौर पर होगा कि यह अलमुशरिकीन तख़सीस का एहतमाल रखता है। यानी हो सकता है कि तमाम मुशरिकीन को कत्ल करने का हुक्म न हो, बल्कि बाज़ को कत्ल करने का हुक्म हो, लेकिन जब काफ़ा कहा गया तो तख़सीस का यह एहतमाल मुनक़ते हो गया, और बिला इस्तिस्ना तमाम मुशरिकीन को कत्ल करने का हुक्म साबित हो गया, और इसकी वजह से यह कलाम मुफस्सर हो गया। मगर चूँकि मुशरिकीन को कत्ल करने का हुक्म शरई हुक्म है, और शरई हुक्म नस्ख का एहतमाल रखता है, इसलिए कलाम मुहकम न होगा बल्कि मुफस्सर होगा, और इस कलाम को सिर्फ मुफस्सर की मिसाल में पेश करना दुरुस्त होगा, मुहकम की मिसाल में पेश करना दुरुस्त ना होगा। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम, ला तंसौ الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله।